नमस्कार साथियों, आज आप लोगों के बीच में बहुत ही अहम टॉपिक और बहुत ही अहम हिस्से के साथ आप लोगों के बीच में उपस्थित हुआ हूं। आप लोगों को मैं बताने वाला था सेल्स के बारे में। बस उससे पहले मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कम्युनिकेशन स्किल्स। बहुत ही अहम हिस्सा है इस कम्युनिकेशन स्किल्स का। अगर आप लोग उस चीज़ को सीख लेते हैं या मैं बताने का प्रयास करूँगा, अगर उस चीज़ में आप थोड़ा सा रुझान देते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है माय डियर फ्रेंड्स। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बहुत ही छोटा सा पंक्ति, तू खुद की खोज में निकल, तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है तेरे वजूद की। माय डियर फ्रेंड्स, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। माय डियर फ्रेंड्स, इन पंक्तियों के साथ मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक पे लेकर चल रहा हूँ। वो टॉपिक है हमारा कम्युनिकेशन स्किल्स। कम्युनिकेशन स्किल्स किस किन क्षेत्रों में आप काम कर सकते हैं? सेल्स में भी कम्युनिकेशन स्किल्स, बिजनेस में भी कम्युनिकेशन स्किल्स, स्कूल्स, पार्लर और स्टूडेंट्स लाइफ और हमारा हाउसवाइफ, हर क्षेत्र में आप कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत ही तरीके से डाल सकते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स क्या है? कम्युनिकेशन स्किल्स आपके इम्प्रूवमेंट, आपकी लहजे, आपका आना स्वाभाविक है। सब चीज़ें आपके एक रहन सहन पे डिपेंड करता है माय डियर फ्रेंड्स। अगर हम बात करें सबसे पहले टॉपिक की, वो है आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड। प्रेजेंस ऑफ माइंड में होता क्या है कि जब भी हम किसी से बात करने जाते हैं, किसी भी बिजनेस टॉपिक पे बात करने जाते हैं, तो हम क्या करते हैं कि हमेशा हम बोलते रहते हैं। आपको नहीं बोलना है, आपको आगे वाले को मौका देना है और उसकी बातों को पहले हमें सुनना है। अगर एक आप अच्छे सेलर हैं, एक अच्छे बिजनेसमैन हैं, तो हम क्या करना चाहते हैं, पहले हम उसकी बातों को समझेंगे, तब हम उसका जवाब देंगे। माय डियर फ्रेंड्स, हर कोई ये चाहता है कि हमारी बात वो सुने, या हम बोले तो वो सुने, या आप भी चाहेंगे कि अगर हम कोई बात को कहना चाह रहे हैं तो वो हमारी बातों को बहुत ही ध्यान से और बारीकियों से समझे, वैसे ही जैसे आप उसकी बातों को समझेंगे। दूसरा टॉपिक हमारा पड़ेगा कि हमें क्या करना है। जब भी हम उससे बात करेंगे, उससे जब कोई बात टॉपिक पे बात करेंगे या कर रहे हैं, तो उसकी फेस, आंख में आंख डाल के हमें बात करनी है। कोई इधर उधर कोई भी टॉपिक नहीं करना है। उसको लगना चाहिए कि आप उसकी बातों को बहुत ही बारीकी तरीके से समझ रहे हैं और उसकी बातों में आप इंटरेस्ट ले रहे हैं। माय डियर फ्रेंड्स, अगर ऐसा उसको प्रतीत नहीं होता है तो एक अच्छा सेलर, एक बिजनेसमैन और एक अच्छा शादी वाला हो या रिश्ता हो, उसको लगेगा कि शायद आप उसकी बातों को ध्यान नहीं दे रहे हैं। अगर तीसरा टॉपिक हमारा उसी में आ जाता है एटीट्यूड। आपका एटीट्यूड, हर इंसान के पास एक अपना एटीट्यूड होता है। एटीट्यूड का मतलब ये नहीं होता है कि बीच में हमारी कॉलिंग, अगर दोनों के में से मान लीजिए उसकी कॉल बज जाती है, तो आप उस पर कोई बात करने गए हैं, बहुत ही तरीके से बहुत ही अच्छी बात करने गए हैं, लेकिन आपका एक एटीट्यूड बीच में बार बार आ रहा है कि देखो मैं इससे बात करने आया हूँ और ये मेरी बातों को इम्पोर्टेंट नहीं दे रहा हूँ। मैं यहाँ का चेयरमैन था, मैं यहाँ का प्रेसिडेंट था, मैं यहाँ का एक अच्छा ब्रांच मैनेजर था, मैं यहाँ का एक अच्छा लीडर था, और ये मेरी बातों को ध्यान नहीं दे रहा है। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको उस बंदे से या उस लीडर से, उस व्यक्ति से, आपको उस पर्सन से आपको एक ही बात कहना है कि सर आप बात कर लीजिए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई जल्दी नहीं। माय डियर फ्रेंड्स, चाहे आप हो या वो आगे वाला, आपको ये चीज विशेष ध्यान रखनी है, आपको ध्यान देना है। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप इस चीज पे बहुत ज्यादा ध्यान देंगे, और एक चीज और होती है कि हमें क्या करना है, जैसे हमने आपको बताया, जब वो बोलना चाहता है तो आपको क्या करना है, खामोश रहना है और उसकी बातों को सुनना है, क्या कह रहा है। अच्छा ये बात हो गया, तुम्हारी लाइफ तो यार बहुत ज़्यादा, एकदम एक ऐसा रिएक्ट करना है, उसकी फेस टू फेस आंखों में आंखें डाल के उसको देखना है। उसको लगना चाहिए कि आप उसकी बातों को बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं। अगर आपको ये चीज़ें फील होंगी, शायद उस चीज़ इंसान को लगेगा कि यार इस इंसान से बात करने के बाद यार मज़ा ही आ गया, इससे मिलने के बाद मज़ा आ गया, यार मेरी लाइफ चेंज हो गई, यार मैं काश इसके साथ मिल जाऊं, इसके साथ अगर मैं काम करूं तो मेरी ज़िंदगी ही पूरी बदल जाएगी। माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा इंसान को लगना चाहिए। माय डियर फ्रेंड्स, मैं अगर चौथी बात करूं तो उसी टॉपिक में आता है हमारी टाइम। टाइम का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। अगर आपने किसी से
6 बजे बुलाया है तो 6 बजे आपको टाइम से पहुंचना पड़ेगा। मतलब अगर आपने उसको टाइम दिया है, अगर आपने उसको टाइम दिया है तो आपको टाइम से पहुंचना है, आप उसको वेट कर सकते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, जिस दिन आप अपने समय को समझ गए, अपने समय को, चीज़ों को जान गए कि समय है क्या, समय की क्या वैल्यू है, समय की क्या एक पंचुअलिटी है, उस दिन इस कम्युनिकेशन स्किल्स में आपका जो बदलाव आएगा, आप भी नहीं सोच सकते कि आपका क्या बदलाव होगा, आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव होंगे। जो मैंने छोटे छोटे टॉपिक आपको बताएं, शायद आप उस चीज़ को महसूस कर सकते हैं। इस छोटे से वीडियो के माध्यम से, इस 5 मिनट के वीडियो में आप समझ गए होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ। जिस दिन आप अपनी चीज़ों को, अपनी महत्व को समझ गए माय डियर फ्रेंड्स, उस दिन आपको किसी भी मोटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ माय डियर फ्रेंड्स, आपको सीखने के लिए लगातार आपको कोशिश करनी पड़ेगी अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए दौड़ना पड़ेगा आपको ही भागना पड़ेगा। आप ही अपनी ज़िंदगी के बादशाह हैं, आप ही अपने ज़िंदगी के सल्तनत हैं। माय डियर फ्रेंड्स, जिस दिन अपनी इंसानियत और चीज़ों को आप मिलाकर एक मुट्ठी बना लेंगे, उस दिन आपको कोई हरा नहीं सकता, आपको आपकी फील्ड में। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप सीख गए तो आप सिखाएंगे, अगर आप दौड़ना सीख गए तो आप किसी को दौड़ना बताएंगे। माय डियर फ्रेंड्स, मेरा कहने का मतलब ये है कि जो चीज़ अगर आप सीख जाते हैं, वो चीज़ हमेशा आप आगे को बताने का प्रयास करते हैं। माय डियर फ्रेंड्स, इसी बात से मैं विराम देता हूँ और मैं फिर से आपको एक वही पंक्ति बताऊंगा, तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तू खुद की खोज में निकल, तू किस लिए हताश है, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। एक समय का बहुत ही बड़ा ध्यान रखें। थैंक यू एंड एवरीवन, सब लोग मेरी वीडियो देखिए। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करिए, नहीं अच्छी लगी तब भी कमेंट करिए, क्योंकि आप कमेंट करेंगे तभी हम सीखेंगे। माय डियर फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। थैंक यू आपका सपोर्ट और प्यार लेने के लिए। थैंक यू।